नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है पीएससी अड्डा के इस यूट्यूब चैनल में। और आज हम लेकर आए हैं आपके लिए 17 मार्च 2019 के करंट अफेयर्स। और ये जो करंट अफेयर्स हैं ये आप हमारे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसके एक लिंक है उसमें, जिससे आप हमारे इस करंट अफेयर का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और एक चीज़ और कि अगर आप ये हमारे करंट अफेयर जो हैं इस पर आप अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करना चाहें तो उसके लिए आप pscadda.com जो हमारी वेबसाइट है उस पर जाकर और इस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर फटाफट से। देखिए, पहला क्वेश्चन है 2020 में होने वाले अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप की मेजबानी इनमें से किस देश को प्रदान की गई है? ऑप्शन से भारत, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी और स्वाजीलैंड। तो दोस्तों ये जो आपको अंडर 17 जो फुटबॉल विश्व कप होना है इसकी मेजबानी मिली है भारत को। और अभी तक भारत में इस तरह के जो फुटबॉल चैंपियनशिप है ये दूसरी बार होने वाली है। ऐसी ही फुटबॉल चैंपियनशिप 2017 में हुई थी, अंडर 17 पुरुष फुटबॉल विश्व कप। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन यहाँ पर उभर कर आता है कि जो फुटबॉल विश्व कप है इसका आयोजन कौन सी संस्था करती है? तो दोस्तों इसकी जो मतलब अगुवाई है वो करती है आपकी फीफा। ठीक है, तो फीफा की स्थापना कब हुई थी? तो फीफा की स्थापना हुई थी 21 मई 1904 को। ठीक है, 114 साल पहले पहले हुई थी। अच्छा, एक क्वेश्चन और आता है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है फीफा का? तो इसका हेडक्वार्टर है जूरिक, स्विट्जरलैंड में। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट जानकारी है जो आपकी फीफा से जुड़ी हुई है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अमेरिकी सेना और भारतीय एनएसजी नेशनल सिक्योरिटी गार्ड जो है ये इनके मध्य एक युद्ध अभ्यास होना है। ठीक है, ये युद्ध अभ्यास कहाँ पर होगा? तो दोस्तों ये जो युद्ध अभ्यास है ये होगा आपके हैदराबाद में। ठीक है, अमेरिका और भारत दोनों ही जो आतंकवाद है उससे निपटने के लिए इस तरह के कई युद्धाभ्यासों को हर बार और हर साल करती हैं। और इसी कड़ी में भारत और अमेरिका दोनों मिलकर हैदराबाद में इस युद्ध अभ्यास को करेंगे। ठीक है, तो ये बात आप याद रखिएगा। एक चीज और है कि अमेरिका जो है वो इस बात पर भी बल देता है कि वो जो पैसिफिक जोन है, इंडो पैसिफिक जोन है, उस जोन में जो शांति है उसे बनाए रखे और अपना दबदबा भी कायम रखे। इसी बात को ध्यान में रखते हुए अमेरिका भारत को इस तरह की सपोर्ट करता है और इस तरह के युद्ध अभ्यास में भारत को आगे भी वो ले जाता है। अभी हाल ही में अमेरिका ने ये भी कहा है कि वो भारत के साथ मिलकर 6 परमाणु रिएक्टर भी बनाएगा। इसका उद्देश्य यही है कि भारत को या एक मजबूत भारत अमेरिका के हित में है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इनमें से किस दक्षिण अफ्रीकी खिलाड़ी ने क्रिकेट विश्व कप 2019 के बाद संन्यास लेने की घोषणा की है? तो जैसा यहाँ पर एक फोटो लगा हुआ है, आप में से कई लोग इन्हें जानते होंगे और ये हैं आपके जेपी डुमनी। ठीक है, जेपी डुमनी ये क्रिकेट जो विश्व कप है 2019 का उसके बाद में संन्यास ले लेंगे। अच्छा, एक बात यहाँ पर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि विश्व कप 2019 जो है इसका आयोजन किस देश में हो रहा है और किस तारीख से किस तारीख तक इसका आयोजन किया जाना है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। मानव संसाधन परामर्श फर्म मर्सर द्वारा कराए गए एक वार्षिक गुणवत्ता सर्वेक्षण 2019 यानी क्वालिटी ऑफ लिविंग सर्वे में शीर्ष स्थान इनमें से किस शहर ने प्राप्त किया है? दोस्तों ये जो शीर्ष स्थान है ये पाया है वियना ने। ठीक है, और ये जो मर्सर फर्म है ये दुनिया भर में इसी बात के लिए जानी जाती है और ये जो भी आपका परामर्श है उस तरह के कार्यों को ये करती है। इससे जुड़ा हुआ एक इमेज मैं यहाँ पर आपके लिए लाया हूँ। इसमें आप देख सकते हैं कि मर्सर ने लगभग 231 शहरों में अपनी वार्षिक रैंकिंग के लिए इस तरह का सर्वे करवाया था और इस सर्वे में चिकित्सा, स्वास्थ्य संबंधी विचारों, प्राकृतिक, राजनीतिक और सामाजिक वातावरण के साथ साथ शिक्षा, परिवहन, मनोरंजन और संस्कृति को आधार बनाया था। और भारत के जो इस 231 शहरों में जिन शहरों ने स्थान बनाया है उसमें हैदराबाद और पुणे दोनों ही 143वें नंबर पर हैं। और इसी के साथ जो बेंगलुरु है, मुंबई और दिल्ली, इनकी रैंकिंग वही रही है जो पिछले साल थी, यानी कि बेंगलुरु 149वें स्थान पर है, तो वहीं मुंबई 154वें स्थान पर और दिल्ली इस रैंकिंग में 162वें स्थान पर है। इस पूरे मैप में आप देख सकते हैं कि विभिन्न जो देश हैं उनकी रैंकिंग यहाँ पर दी गई है। इसमें आप देखिए कि नंबर 1 है वेनिस जो ऑस्ट्रिया में है,
इसके बाद है नंबर 2 पर जूरिक स्विट्जरलैंड, और इसके बाद है आपका ऑकलैंड न्यूजीलैंड, और वैंकूवर कनाडा, ये भी तीसरे नंबर पर है। चलिए अगला देखते हैं। यूरोपीय संघ ने कितने देशों को अब तक अपनी टैक्स ब्लैक लिस्ट में शामिल किया है? तो दोस्तों ये जो लिस्ट थी इसमें यूरोपियन यूनियन ने पहले 5 देशों को शामिल किया था, लेकिन अभी हाल ही में इस लिस्ट में 10 और देशों को जोड़ दिया है, जिससे अब संख्या हो चुकी है 15। ठीक है, तो ये जो हुआ था ये अभी मार्च के महीने में ही इसको किया है, और ऐसा इसलिए किया है ताकि जो देश टैक्स को लेकर कुछ छेड़छाड़ी करते हैं और वित्तीय लेन देन को व्यवस्थित नहीं रखते हैं, तो उसके लिए ये व्यवस्था उन्होंने की है। अच्छा, इससे जुड़ा हुआ एक प्रश्न है कि जो यूरोपियन यूनियन है उसमें कितने देश शामिल हैं। देखिए ये जो पूरा मैप है ये यूरोपियन यूनियन से जुड़ा हुआ है। इसमें उन देशों को प्रदर्शित किया गया है जो आपके यूरोपियन यूनियन में आते हैं। तो इसमें अभी तक टोटल 28 देश आते हैं, जिसमें से जो आपका यूनाइटेड किंगडम है, यानी जो आपका इंग्लैंड है, ये अभी इस प्रक्रिया में है कि वो इस यूरोपियन यूनियन से बाहर हो जाए, पर अभी आता है तो इसलिए इस मैप में वो आएगा ही। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में किस वाटर प्यूरिफायर कंपनी को सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ घरेलू जल शोधक 2019 के रूप में पुरस्कृत किया गया है? तो दोस्तों ये है केंट, है ना। केंट प्यूरिफायर बनाने वाली एक बहुत बड़ी कंपनी है और इसको अभी सर्वश्रेष्ठ अवार्ड दिया गया है। इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो अवार्ड है ये दिया है वाटर डाइजेस्ट वाटर प्यूरिफायर अवार्ड जल संसाधन नई दिल्ली में इसको प्रदान किया है, और नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय एवं यूनेस्को द्वारा इसे संयुक्त रूप से प्रदान किया गया है, और 2017 के लिए ये अवार्ड केंट को मिला है। ठीक है, तो इसमें यूनेस्को ने भी इसमें अपना योगदान दिया है। जो केंट है ये आरओ बनाती है, और इसके जो आरओ हैं वो आरओ, यूवी और यूएफ तकनीक पर काम करते हैं, जो दुनिया में सर्वश्रेष्ठ तकनीक कही जाती है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस वैश्विक संस्था ने वैश्विक पर्यावरण आउटलुक रिपोर्ट 2019 जारी की है? तो देखिए पर्यावरण से जुड़ा हुआ है, तो ये किया है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने, और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम जो है इसका मुख्यालय कहाँ है? तो दोस्तों इसका मुख्यालय है नैरोबी केन्या में, और इसके अध्यक्ष हैं अभी हाल फिलहाल में जायसी मुयस्सा। ठीक है, इससे जुड़ा हुआ एक और यहाँ पर क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का। ठीक है, आईसा ISA इंटरनेशनल सोलर अलायंस। देखिए इसकी जो स्थापना है ये 2015 में हुई है। इसका जो हेड है अभी वो है उपेंद्र त्रिपाठी, और इसको खोजा कब गया था? तो खोजा वही 2015 में गया है, और कहाँ पर? तो ये खोजा गया था फ्रांस में। ठीक है, और एक चीज और आप मुझे बताइए कमेंट में कि अभी हाल फिलहाल में आईसा में कितने देश शामिल हैं और इसका उद्देश्य क्या है? ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, जलवायु भेद्यता सूचकांक में भारत के किस राज्य को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों ये दोनों असम और मिजोरम, इन दोनों को ये मिला है, ए और बी दोनों को ये शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है, और सिक्किम जो है ये इस जलवायु भेद्यता सूचकांक में सबसे आखिरी आया है। जो ये सूचकांक है जलवायु भेद्यता सूचकांक, इसमें जो भारतीय परिप्रेक्ष्य है उसको ध्यान में रखकर इसको तैयार किया गया है, और खासकर ये अभी हिमालयी जो राज्य हैं उनके लिए बनाया गया है, ताकि हिमालय में जो जलवायु के परिवर्तन हो रहे हैं उस बात को देखा जा सके। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में किस लाइफ इंश्योरेंस ने स्पेशल मेंटरशिप प्रोग्राम विंग्स को लॉन्च किया है? ठीक है, विंग्स को लॉन्च किया है। तो ऑप्शन है अवीवा, बजाज फाइनेंस, फुलटन इंडिया या SBI लाइफ। तो दोस्तों ये किया है अवीवा ने। ठीक है, अवीवा जो है एक लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है, और इसने महिलाओं को ध्यान में रखकर एक विंग्स नामक ये प्रोग्राम लॉन्च किया है। अच्छा, अवीवा जो है इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है गुड़गांव हरियाणा में, और इसके MD और CEO है ट्रेवर बुल। ठीक है, और ये खास तौर पर महिलाओं को ध्यान में रखकर प्रोग्राम बनाया गया है। ठीक है, देखते हैं अगला प्रश्न। चलिए तो अगला प्रश्न है
हाँ, ESPN वर्ल्ड फेम 2000 सूची अभी जारी हुई है। इस सूची में टॉप 10 में किस भारतीय खिलाड़ी को स्थान दिया गया है? देखिए दोस्तों, जो टॉप 10 है उसमें नंबर 1 नहीं कहेंगे, ये 7वें नंबर पर हैं विराट कोहली। लेकिन क्रिकेट की दुनिया में ये पहले खिलाड़ी हैं, ठीक है, मतलब क्रिकेट की दुनिया से आने वाले ये पहले खिलाड़ी हैं जिन्हें ये स्थान मिला है। तो इसकी एक पूरी लिस्ट है यहाँ पर कि जो दुनिया के सबसे फेमस प्लेयर हैं ESPN के अनुसार, वो है क्रिस्टियानो रोनाल्डो, पुर्तगाल के हैं और ये फुटबॉल से आते हैं। फिर दूसरे हैं लेब्रॉन जेम्स, है ना, ये अमेरिका से हैं, बास्केटबॉल खेलते हैं। लियोनेल मेसी, जिन्हें कौन नहीं जानता, ये अर्जेंटीना के हैं और ये भी फुटबॉल के हैं, बार्सिलोना से जुड़े हुए हैं। नेमार ब्राजील के हैं, ये भी फुटबॉल से हैं। और इसी तरह से विराट कोहली जो हैं, इनका ये है 7वें नंबर पर भारतीय क्रिकेटर हैं। और इसी कड़ी में जो महेंद्र सिंह धोनी है, महेंद्र सिंह धोनी जो है, इनको 13वां स्थान दिया गया है। देखिए, इस सूची से जुड़ी हुई कुछ और महत्वपूर्ण बातें मैं आपको बता देता हूं कि इसमें जो टॉप 100 खिलाड़ी हैं, इनमें केवल 8 भारतीय हैं, है ना। इसमें 8 भारतीय खिलाड़ी शामिल हैं, जिसमें जो आपके मोस्टली हैं वो क्रिकेटर ही हैं। इसके बाद इस पूरे टॉप 100 में केवल 3 महिलाएं ही शामिल हैं पूरी दुनिया से, जो एक चिंतनीय विषय भी बनता है। इनमें है जो सूची है उसमें महिला श्रेणी में नंबर 1 पर है सेरेना विलियम्स और इन्हें टॉप 100 में स्थान मिला है 17। मारिया शारापोवा है 37वें नंबर पर, तो महिला लिस्ट में इनका नाम है 2nd। और सानिया मिर्जा का स्थान है 93 और महिला लिस्ट में आती हैं 3रे नंबर पर। तो टॉप 100 में 3 महिला हैं, सेरेना विलियम्स, मारिया शारापोवा और सानिया मिर्जा, ठीक है। और ये स्थान जो है ये किस स्थान पर चूज किए गए, मतलब किस आधार पर इनको दिया गया है? तो दोस्तों, ये है कि वैश्विक रूप से इनको सर्च किया जाना, वैश्विक रूप से इनको जो धन मिलता है वो, और खिलाड़ी के तौर पर इनकी क्या पहचान है उस आधार पर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में डिजिटल गेमिंग को बढ़ावा देने के लिए हाल ही में वीवो IPL का आधिकारिक सहयोगी इनमें से कौन बना है? तो देखिए दोस्तों, ये बने हैं ड्रीम 11, ठीक है। आपने एक ऐड देखा होगा कि जिसमें महेंद्र सिंह धोनी और कई खिलाड़ी आजकल आने लगे हैं और जो कहते हैं कि आप अपनी पसंदीदा टीम चुनिए और उनके साथ आप वो टीम चुनिए और उनके साथ आप जो है खेल को खेल सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला है, इनमें से किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी को जीता है? तो ये है आपकी कर्नाटक, ठीक है, कर्नाटक ने इसको जीता है आपकी। और एक बात और यहाँ पर आप देख लें कि जो ये सैयद मुश्ताक अली जो ट्रॉफी है, इसकी शुरुआत आपकी की गई थी 2006-07 से, है ना, सैयद मुश्ताक अली। और ये आपकी एक तरह से जानी जाती है उन 27 देशीय क्रिकेट टीमों के लिए। और इंदौर में, या आप कह सकते हो कि मध्य प्रदेश जो है वो इसको होस्ट करता है। और इसका जो नाम था, पहला नाम था इंटर स्टेट T20 चैंपियनशिप 2006-07 में, जिसका नाम बदलकर हाल ही में कर दिया गया है सैयद मुश्ताक अली क्रिकेट ट्रॉफी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, प्रमुख लिंगायत पुजारी जिनका हाल ही में 74 वर्ष की आयु में निधन हुआ, इनमें से कौन है? तो दोस्तों, वो है माते महादेवी। ये प्रमुख लिंगायत हैं, इस धर्म से जुड़ी हुई हैं। और अभी जब कर्नाटक चुनाव थे तब इनका भी एक नाम वहां पर आया था। तो ये इनका फोटो है, अभी 74 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है। चलिए अगला प्रश्न है कि 15 मार्च को इनमें से कौन सा या से दिवस मनाए जाते हैं? तो देखिए दोस्तों, ये तो हमको पता ही है कि विश्व उपभोक्ता दिवस जो है वो 15 मार्च को मनाया जाता है। किस लिए बनाया जाता है? वो इसलिए बनाया जाता है कि अमेरिका के एक राष्ट्रपति थे कैनेडी, उन्होंने 1962 में संसद में उपभोक्ता अधिकारों को लेकर एक बहुत बड़ा भाषण दिया था। और ये माना जाता है कि वो भाषण दुनिया में पहले ऐसे राष्ट्राध्यक्ष द्वारा दिया गया जिसने उपभोक्ता अधिकारों की बात की थी। इसी दिवस को दुनिया में प्रख्यात करने के लिए बनाया गया विश्व उपभोक्ता दिवस, और इसे मनाया जाने लगा 15 मार्च को। इसी के साथ साथ जो है विश्व नींद दिवस भी मनाया जाता है। मतलब इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है A और B, विश्व नींद दिवस और विश्व उपभोक्ता दिवस दोनों इसमें मनाए जाते हैं। और एक बात और आपको बता दें कि इस वर्ष का जो नींद दिवस है, इसका थीम था स्वस्थ नींद स्वस्थ आयु, है ना, स्वस्थ नींद स्वस्थ आयु, ये इसका थीम था।
तो वहीं जो उपभोक्ता दिवस है उसका थीम था स्टैंडर्ड स्मार्ट प्रोडक्ट्स। ठीक है, जो आजकल हम महंगे फ़ोन, महंगी टेलीविज़न या जो इलेक्ट्रॉनिक सामान है उसका उपयोग हम लगातार बढ़ाए जा रहे हैं, तो उसी बात को ध्यान में रखकर ये थीम रखा गया था। तो एक बार फिर से मैं आपको जो थीम है वो बता देता हूँ, वो है स्टैंडर्ड स्मार्ट प्रोडक्ट्स। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक कब प्रारंभ किया गया था? तो दोस्तों इसको प्रारंभ किया था 2010 में, और ये जो इमेज है ये इसलिए लगाई गई है क्योंकि अभी यूनाइटेड नेशंस ने एक रिपोर्ट जारी की थी जिसमें ये कहा गया है कि पिछले 10 सालों में भारत में जो जो गरीबी है वो उसमें 27% लोग उससे बाहर आए हैं। ठीक है, अगला है कि देश में स्वच्छ और स्थायी गतिशीलता पहल को बढ़ावा देने के लिए स्थापित किए जा रहे परिवर्तनकारी गतिशीलता और बैटरी भंडारण पर राष्ट्रीय मिशन का नेतृत्व इनमें से कौन करेंगे? तो वो करेंगे अमिताभ कांत। ठीक है, अमिताभ कांत जो है ये हमारे नीति आयोग के CEO भी हैं, और अभी हाल फिलहाल में जो हमारी केंद्र सरकार है उसका ये मिशन है कि वो जो आपके सौर ऊर्जा पर चलित जो आपके संसाधन हैं उन्हें अधिक से अधिक बढ़ावा दे, और पेट्रोल और डीजल का जो आयात का जो बिल है वो इसी तरीके से कुछ मात्रा में कम कर सके। ठीक है, तो अगला प्रश्न देखते हैं, ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट इनमें से कौन जारी करता है? दोस्तों ये जो ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट है ये खास तौर पर खाद्यान्न से जुड़ी हुई है, और जो इस बात को बताती है कि विश्व में कितने प्रतिशत लोगों को खाद्य जो है वो न्यूट्रिशन वाले खाद्य आपको मिल रहे हैं। तो ये आपको जारी करती है विश्व स्वास्थ्य संगठन। इसकी स्थापना हुई थी अप्रैल 1948 में, और आपको कमेंट करके बताना है कि जो विश्व स्वास्थ्य संगठन है इसका मुख्यालय कहाँ पर है ना, ये बात आप मुझे कमेंट करके बताइए। देखिए दोस्तों एक बात और बता दूं कि जो मल न्यूट्रिशन है यानी कि कुपोषण, उसकी समस्या भी न्यूट्रिशन या न्यूट्रीफाइड जो फूड होता है उसके न मिलने के कारण होता है। तो अच्छा फूड लीजिए तो अच्छी हेल्थ भी आपकी बनी रहेगी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, स्टैटिक क्वेश्चन है, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई थी? तो दोस्तों ये लागू की गई थी 1971 में। ठीक है, अगला प्रश्न है, शैवालों की कोशिका भित्ति इनमें से किसकी बनी होती है? तो दोस्तों ये बनी होती है सेल्यूलोज की, है ना। पादप जगत में शैवालों को काउंट किया जाता है, और तो पादपों की जो कोशिका है उसके बाहर एक सेल वॉल होती है, कोशिका भित्ति होती है, तो वो बनी होती है सेल्यूलोज की। चलिए अगला प्रश्न है, न्यूट्रिनो की खोज करता है? तो दोस्तों इसकी खोज करता है पाउली। ठीक है, तो न्यूट्रिनो की खोज करता है पाउली, ये बात आप याद रखिएगा। चलिए तो अब हम चलते हैं सबसे आखिरी इमेज हमारी, और वो ये है कि आप हमारे साथ यानी पीएससी अड्डा के साथ जुड़कर आपको हम ढेर सारे फायदे मिलेंगे। ये फायदे क्या होंगे? तो दोस्तों ये फायदे हैं, एक तो डेली करंट अफेयर मिलेगा आपको, विशेषज्ञ जो हमारे हैं वो आपको निःशुल्क परामर्श दे सकते हैं, आप कभी भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, और इसी के साथ मुफ्त साप्ताहिक करंट अफेयर्स मिलेंगे आपको। कई परीक्षाओं के फ्री वीडियो लेक्चर हम लोग तैयार किए हैं वो आपको मिलेंगे जिसका कोई चार्ज नहीं है, और 1000 से ज़्यादा फ्री मॉक टेस्ट हैं हमारे पास जो आपको सब्जेक्ट वाइज मिलेंगे, और इसमें आपको टॉपिक वाइज भी अवेलेबल है और फुल लेंथ टेस्ट भी अवेलेबल हैं। अभी आपको एक बात और बता दें कि हमारे पीएससी अड्डा पर खासकर मध्य प्रदेश में जो आने वाली वैकेंसीज हैं, खासकर जैसे कि एमपी पुलिस, एमपी एसआई और एमपी पीएससी, उस पर एक विशेष कवरेज लेकर हम लोग आएंगे। और इसी के साथ हम लोग जो हैं अभी रेलवे एनटीपीसी, सीएचएसएल और ग्रुप डी को भी फोकस किए हैं। आप हमारी प्ले लिस्ट में जा करके इन वीडियोस को लगातार देख सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिए। धन्यवाद।